जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, हमारे पास गाड़ी आया हुआ था। इसका सर्विसिंग का काम किया जा रहा है। अभी फ़िलहाल जो है ग्रीसिंग का काम हो रहा है हैंडल का। आप सभी बने रहिए। अभी हैंडल का रेसर ठोका जा रहा है और प्लस साथ में ग्रीसिंग भी किया जा रहा है। बने रहिए वीडियो के साथ, आगे और दिखाया जाएगा। फिल्टर लगा के पूरा क्लियर हो जाएगा सर। फिल्टर में यार ये कर दो।